Morning students, once again you are welcome in political science class. As you know that these days we are discussing about democratic politics and what is the benefit of democratic government and why do people always prefer democracy. Today I have decided to discuss with you about the broader meaning of democracy. What is the broader meaning of democracy? Because democracy is not confined in an area. It is a system of government. It is a form of government in which people choose their representatives. They take part in decision making. Their representatives are there. There is a better outcome in democracy. There is accountability, legitimacy. You can say responsibility of the leaders, those who are elected by people. So, as far as I am concerned, and all the quotations which I have mentioned to you, it clearly shows that democracy is far better than other forms of government. So today I have decided to compare the different other forms of government and democracy. Why do we people prefer it? And what is the broader meaning of democracy? So here we go. A majority is allowed to make decisions. In democratic setup, students, you know that in democratic setup, a majority is allowed to make decisions on behalf of all the people. यही तो होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था में हमारे द्वारा चुना गया प्रतिनिधि. ऐसा बात नहीं कि कभी सिंगल पर्सन के द्वारा चुन लिया गया या 100 लोगों के द्वारा या 1000 लोगों के द्वारा. एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से नंबर ऑफ वोट्स जो है नंबर ऑफ पीपल के द्वारा, जैसे कि मान लीजिए 50,000 पीपल प्रेफर करते हैं बीजेपी पार्टी को, उनकी गवर्नमेंट चाहते हैं, वो नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं. 43% पीपल चाहते हैं यूपीए की सरकार हो और राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने. तो ये क्लियरली है कि यहाँ पर मेजोरिटी किसके साथ जा रही है, भारतीय जनता पार्टी के साथ जा रही है. 2014 और 19 के लोकसभा चुनावों में यही तो समझ नहीं आया ना हम लोग के. 353 सीटों के साथ 2019 में एनडीए की जो सरकार बनी, ये इस बात का प्रमाण है, सबूत है कि मेजोरिटी का रूल होता है डेमोक्रेसी. मेजोरिटी का रूल आप यहाँ पर ये नहीं समझ लेंगे कि कोई मेजोरिटी कम्युनिटी ये होती है या कोई मेजोरिटी का लिंग्विस्टिक ग्रुप होता है जो डोमिनेट करता है, फिर वो एक अलग चीज हो जाती है. यहाँ पर मेजोरिटी से तात्पर्य है कि नंबर ऑफ वोट्स, नंबर ऑफ पर्संस, हाउ मच पीपल लव दैट पार्टी, ओके, एंड व्हाट आर द प्रेफरेंसेस ऑफ दैट पार्टी एंड पीपल, दैट इज ऑल्सो सीन इन द इलेक्शंस. Next thing is that a majority is allowed to make decisions on behalf of all the people. That is called representative democracy, and India is one of the example of representative democracy. The majority of people rule through their elected representatives. I have earlier made it clear. Next is that modern democracies involve such a large number of people that it is physically impossible for them to sit together and take collective decisions. It is very clear concept is that हमारे लिए संभव नहीं है कि हम सभी लोग, because the population of India is more than 130 crores. Is it possible to sit all people in a chamber, in a house, to take any decisions? Not. It's not possible. We cannot sit together for any discussions or any debates. Then what will happen? Our representatives, those who are elected by we people, they will choose what is good and what is bad for us, because they know about the condition of the country, because we have trust on them. हम लोगों ने भरोसा जताया है उनके ऊपर, हम लोगों ने चुनाव में उनको वोट किया है, हमारे द्वारा चुनी गई जो सरकार है वो बेहतर कर पाएगी, इसी एक्सपेक्टेशंस के साथ हमने उसको चुनाव में मौका दिया है. तो यहाँ पर हम क्लियरली कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो डेमोक्रेसी है उसमें इस बात का काफी ख्याल रखा जाता है कि जो भी डिसीजंस हो उसका काफी अच्छा परिणाम निकले, उसका कुछ बैड इम्पैक्ट नहीं हो, जिससे कि आने वाले टाइम्स में, अपकमिंग टाइम्स में कोई रिग्रेट फील हो. डेमोक्रेसी के अलग इसके इतर कुछ और भी टाइप ऑफ रूल्स हैं जिसके बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे. मोनार्की, यू नो दैट फ्रेंच रेवोल्यूशन में आपको मैंने पढ़ाया कि रूल ऑफ किंग इज कॉल्ड मोनार्की, द रूल ऑफ किंग इज कॉल्ड मोनार्की. मैंने कई बार बताया आपको, डिक्टेटरशिप एक सिंगल व्यक्ति का इसमें शासन होता है जिसके अंदर सारी व्यवस्था और निहित होती है. वन पार्टी सिस्टम, ऑटोक्रेसी, ये सभी जो है सिस्टम जो है फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कह लीजिए या फिर पावर को अक्वायर करने का एक वे कह लीजिए,
इन सबों से तो जरूर ही बेहतर है डेमोक्रेसी। हालांकि कुछ लोगों ने ये भी कहा, कुछ ऑथर्स ने, कि डेमोक्रेसी इज द गवर्नमेंट ऑफ फूल्स, लोकतंत्र जो है, प्रजातंत्र जो है, जनतंत्र जो है, मूर्खों की सरकार। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि इसमें इलिटरेट लोगों को चुनने का अधिकार है और इलिटरेट लोग चुने भी जाते हैं लिटरेट लोगों के द्वारा। पढ़े लिखे लोग बेवकूफ को भी चुनते हैं, क्योंकि इसमें एकेडमिक या कोई एडुकेशनल क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया फिक्स नहीं किया गया है कि ग्रेजुएट ही इलेक्शन लड़ेगा और ग्रेजुएट ही वोट करेगा। एनीबडी कैन वोट। इक्वालिटी को साबित करने के लिए ऐसा है, तो ऐसा इसलिए कहा जाता है कि डेमोक्रेसी इज द गवर्नमेंट ऑफ फूल्स। हर एक चीज का मतलब, एक एवरी क्वाइन हैज टू फेसेस, हर एक चीज का पक्ष और विपक्ष है, प्रॉस और कॉन्स है, तो ऐसा बिल्कुल नकार नहीं सकते इसकी महत्ता को। हाँ, ये बात सही है कि डेमोक्रेसी में एक संभावना बनती है कि कोई भी व्यक्ति चुनाव जीत सकता है, छोटा छोटा व्यक्ति अमीर से अमीर व्यक्ति को हरा सकता है इलेक्शन के अंदर, एक गरीब व्यक्ति की प्रतिष्ठा जो है, डिग्निटी जो है, वो बढ़ जाती है चुनाव में, जब वो चुनाव जीत करके आता है उसके सम्मान में वृद्धि होती है, तो ये भी एक अच्छी ही बात है। खैर, यू विल डिसाइड अबाउट दिस वेदर इट इज राइट और रॉन्ग, आई हैव जस्ट टोल्ड यू दैट। वन पार्टी सिस्टम यू हैव सीन टाइम एंड अगेन, आई हैव टॉक्ड अबाउट चाइना। सो फाइनली इफ वी कंक्लूड दिस चैप्टर एंड इफ वी हैव टू फिल्ट्रेट द थिंग्स, जो भी चीज़ हम लोग को समझनी है इसमें, ये समझना है कि डेमोक्रेसी इज वन ऑफ द बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन कंपेरिजन ऑफ अदर फॉर्म्स। यस, इट हैज ऑल्सो सम डिमेरिट्स, डिस्पाइट बींग सम डिमेरिट्स इट इज गुड। ओके, यू हैव टू अंडरस्टूड दिस थिंग। डेमोक्रेसी इट अलाउज अस टू करेक्ट आवर मिस्टेक्स, देयर इज अ स्पेस फॉर पब्लिक डिस्कशन। ये तो सबसे खास बात है डेमोक्रेसी। इस चुनाव में हमने गलती की, किसी पार्टी को चुनाव में जिताया, वो अच्छा काम नहीं कर रहा है, नेक्स्ट टाइम उसको चेंज कर देंगे। तो दिस इज द अपॉर्चुनिटी फॉर वी पीपल, वी कैन चेंज, वी कैन अल्टर दैट वन, वी कैन चेंज नेक्स्ट पर्सन, नेक्स्ट पार्टी फॉर द नेक्स्ट इलेक्शन। दिस इज नॉट समथिंग दैट दिस इज परमानेंट डिसीजन टेकन बाई वी पीपल, नो, इट्स ओनली फॉर 5 years और लेस देन दैट। If the government's work is not satisfactory after the mark, in that case we can change that, okay? Non-democratic government में क्या होता है उस setup के बारे में अगर मैं बात करूँ, तो यहाँ पर मैं बता सकता हूँ कि citizens do not take part in politics, no role. इसमें कोई भी चुनाव तो होता नहीं है, जो भी decisions होते हैं dictatorship में हो, चाहे वो monarchy में हो, चाहे वो autocracy में हो, वहाँ पर तो हर एक कुछ एक ही व्यक्ति के द्वारा या कुछ डेलीगेशन सुन के होते हैं, 4, 5 या 10 लोगों का एक समूह होता है, वही लोग तय कर पाते हैं। पब्लिक स्फेयर में तो कोई बात ही नहीं जा पाती, पब्लिक का इसमें तो कोई रोल ही नहीं रह जाता। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि कोई भी जो फैसला होता है इसमें जनता का जो एकदम से नेग्लेक्ट करना, उसका जो नेग्लिजेंस है, ये कहीं से सही नहीं है। ये डेमोक्रेसी में नहीं होता, ये नॉन डेमोक्रेटिक सेटअप में होता है। इसलिए डेमोक्रेसी की तारीफ करते हैं और नॉन डेमोक्रेटिक सेटअप की हम भर्त्सना करते हैं, इसकी हम आलोचना करते हैं, इसका हम क्रिटिसिज्म करते हैं। ओके, बट डेमोक्रेसी डिपेंड्स अपॉन एक्टिव पॉलिटिक्स। डेमोक्रेसी का सक्सेसफुल होना तभी संभव माना जाएगा, डेमोक्रेसी एक बेहतर डेमोक्रेसी के रूप में उभर करके तभी सामने आ पाएगी, जब ये सोशल डाइवर्सिटी को रिजॉल्व कर सके, जब ये पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को इंश्योर कर सके, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में ट्रांसपेरेंसी को ला सके, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो सके। बहुत सारे इसके अंदर खामियां भी हैं, बहुत सारे इसके अच्छे गुण भी हैं, मैंने सब कुछ आपको बता दिया है, आपके पास एवरीथिंग है, आप अपने मनोयोग से, अपने मतलब कंसाइंस का इस्तेमाल करते हुए एक कंसेंसस पर पहुंचेंगे और आप इस बात को तय कर पाएंगे कि डेमोक्रेसी इज बेटर और ऑटोक्रेसी और डिक्टेटरशिप और मोनार्की इज बेटर, विच वन इज बेटर एंड व्हाट आर द अदर अल्टरनेटिव्स ऑफ द पॉलिटिक्स एंड व्हाट इज द एक्टिव पॉलिटिक्स एंड व्हाट इज द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। हाउ कैन यू से दैट डेमोक्रेसी हैज ट्रांसपेरेंसी एंड गवर्नमेंट इज ट्रांसपेरेंट। So we have lot of things to be discussed in this topic, and I have discussed also. Finally, I would love to say you that politics, free and fair electorate, and better representations is required in a democratic setup and for better democratic outcomes. Finally, I would say that democracy is better in comparison of others, and thank you very much. And this is the end of the chapter.
एंड फाइनली आई वुड लव टू से यू दैट यू हैव टू डू फेयर ऑफ दिस चैप्टर, यू हैव टू कंप्लीट द फेयर वर्क एज सुन एज पॉसिबल टुमारो, आई मीन ऑन थर्सडे टुमारो आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू अबाउट अ न्यू चैप्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू बिगिन एनी न्यू चैप्टर ऑफ हिस्ट्री बिकॉज यू नो दैट इन सिलेबस वी हैव ओनली फोर चैप्टर्स ऑफ हिस्ट्री एंड वन आई हैव कम्प्लीटेड. I would like to complete one more chapter in political science, that is the third chapter, constitutional design. And there is a very interesting story about South Africa and Nelson Mandela, racial discrimination, and in that circumstances, how did he rise and what were the circumstances at that time, and why we people still remember Nelson Mandela and the contribution of Mandela for the Africa, not only for the Africa, for the entire fraternity and community of this world. His contribution is remarkable and we cannot forget him, because we know that Mandela was also called Black Gandhi and he spent more than 28 years in jail, prison. So thank you very much.